everyone, how are you? I hope you're always good. Welcome to my new brand YouTube channel Sonam Creation. This is just quick video, just introduction myself and about my YouTube channel. I am from Uttarakhand, myself Sonam, nickname Sonam. Right from my childhood, I always wanted to become a YouTuber, vlogger. Then I started my YouTube channel बिकॉज ऐसा बोलते हैं कि जब कोई चीज़ को आप शिद्दत से चाहते हो या चाहते हो कि आप उसको करो देन आपको वो शुरू कर देनी चाहिए. नाउ वी हेयर इन दिस चैनल वी एक्सप्लोर ब्यूटीफुल नेचर, थ्रिलिंग और नए नए कल्चर्स के बारे में. दैन पहाड़, माउंटेन्स और घूमना फिरना, ट्रैवलिंग, हम बहुत कुछ जानने वाले हैं. आपको मेरे साथ ऐसे ही बने रहना है जैसे आप अभी तक बने हुए हो. और मेरे अगर आपको अच्छा लगता है ये वीडियो, आपको अच्छी लगती है, मेरे व्लॉग्स आपको अच्छे लगते हैं, तो मैं आपसे बोलती हूँ कि प्लीज़ मुझे ज्वाइन करिए, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करिए एंड लाइक करिए, कमेंट्स करिए और हमें बताइए